একটু ঝটপট করে সবাই লাইভে এসো অনেক দিন পর অনেক দিন বলতে এক মাস পর লাইভে এলাম তোমাদের কাছে প্রত্যেক দিনই লাইভ করতাম তোমাদের জন্য তোমাদের সাথে গল্প করতাম খুবই ভালো লাগতো তো লাইভটা কন্টিনিউ করিনি এক মাস একটু সবাই জয়েন করো উইদাউট নোটিফিকেশনে এসছি লাইভে তোমাদের সাথে কিছু কথা শেয়ার করব কিছু দেখাবো সেজন্য তো একটু ঝটপট করে সবাই জয়েন করে যাও তারপরেই তোমাদের সাথে বাকি কথাগুলো বলছি একটু ঝটপট করে সবাই জয়েন করবে একটু ঝটপট করে সবাই জয়েন করো লাইভটা অনেকেই বলছো যে দিদিভাই তোমার কোনো ভিডিও আসছে না তুমি কোনো লাইভ করছো না কি হলো হঠাৎ করে সব বন্ধ করে দিলে কেন তো সবটাই বলবো তোমাদেরকে একটু সবাই জয়েন করো তারপরেই তোমাদেরকে আমি জানাচ্ছি যারা যারা লাইভটাই জয়েন করছো একটু লাইভটা শেয়ারও করে দিও এবং কমেন্ট করো আমার এই সেই জায়গা যেখানে দাঁড়িয়ে আমি লাইভ করি হ্যাঁ না লাই তোমার খাবার বানাতে বানাতে লাইভ করি আমি তো যারা নতুন তারা জানো না যারা পুরাতন তারা তো জানো যে আমি এখানে দাঁড়িয়ে লাইভ করতাম তোমাদের সাথে খাবার বানাতে বানাতে তো একটু ঝটপট করে সবাই জয়েন করো বাবা অনেক দিন পর লাইভে এলাম একটু ঝটপট করে সবাই জয়েন করো যারা যারা দেখছো আমাকে তারপরে তোমাদেরকে আমি সব প্রশ্নের উত্তর দেব তোমাদের যা যা জিজ্ঞাসা ছিল এতদিন ধরে সবটাই জানাবো যারা এতদিন ধরে আমাকে দেখে এসছো সববারই অনেক কোয়েশ্চেন আছে যে কেন দিদি ভাই তুমি আসছো না লাইভে বা কেন কোনো ভিডিও দিচ্ছ না সবটাই জানাবো একটু তোমরা সবাই জয়েন করে যাও এখন লাইক করে দিও সঙ্গে মি বলি হু বিপিন হ্যালো এম ডি হাই যোগ লাইভ দেখে উই বাত রি হু যে মানে বহুত দিন লাইভ মে নেই আয়া जो भी न्यू हैं उनको पता नहीं है जो पुराने हैं उन लोगों के लिए मैसेज दे रहा दे रही हूँ मैं जो बहुत दिन लाइव नहीं किया वीडियोस भी नहीं बनाया मैंने जो मैंने शॉर्ट वीडियो बनाती थी है ना तो बहुत दिन मतलब क्या है वन मंथ हो गया ओके तो वन मंथ हो गया मैंने कोई भी वीडियोस भी नहीं दिया और आ, कोई भी आ, आपका शॉर्ट वीडियो जो मैं बनाती हूँ वो भी नहीं दिया मैंने लाइव्स डेली में करती थी चार बजे मेरा लाइव का टाइमिंग रहता था वो भी नहीं देती थी मैं तो आ, हिंदी बोलिए हिंदी में बोल रही हूँ अभी तो कोई भी कुछ भी मैं नहीं देती थी और सबको एक ही रिक्वेस्ट करूँगी सब एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा प्लीज़ तो सबको एक कमेंट्स आ रहा था जो दीदी आप क्यों लाइफ नहीं कर रहे हैं क्यों वीडियोस नहीं बना रहे हैं आ, देखना है हम लोगों को तो एक्चुअली क्या है ना अब लोग कुछ दिखाना है फिर उसके बाद में बोलती हूँ आप लोगों को आप लोगों को पता है जो मैं तो क्वार्टर्स में रहती हूँ ठीक है हस्बैंड के जॉब के वजह से तो क्वार्टर छोड़ना पड़ रहा है अभी हम लोगों को तो पता है एक क्वार्टर छोड़ना मतलब एक घर का इतने सारे सामान लेके उसको अभी छोड़ना पड़ेगा साथ में इतना तबीयत भी मेरा ख़राब चल रहा है ना क्या बताओ आप लोगों को डेली कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चल ही रहा है मेरा तो बिल्कुल तबीयत ठीक ही नहीं रह रहा है मेरा तो कोई भी वीडियोस नहीं बना पा रही हूँ मैं तो इसीलिए और काम भी पूरा नहीं कर पा रही हूँ डॉक्टर ने मना किया ज़्यादा काम करने के लिए आ, तो अभी मैं आप लोगों को कुछ दिखा रही हूँ देखिए घर का हालत क्या है मेरा ये देखिए सामान कैसे बिखर के पड़ा है मतलब पूरा अभी पैकिंग चल रहा है हम लोगों का पूरा सामान इधर उधर हो के रखा है अभी हस्बैंड रहेंगे ड्यूटी करके तभी मैं कर सकती हूँ काम और देखिए कुछ पैकिंग हो गया तो इधर सामान रखा गया है है ना ये देखिए ट्रांक दो ट्रांक भर गया अभी एक ट्रॉली दो ट्रॉली अभी ये दो साड़ी का पैकिंग हुआ एक ट्रॉली है फिर इधर ये सब कुछ ऐसे रखा गया है अभी हम लोगों को शिफ्ट होना पड़ेगा एक्चुअली मार्च तक हमारा इधर है इंस्टेंश एक्सटेंशन किया हुआ है पर हम लोगों को ना रेंट में जाना है अभी थोड़ा जल्दी क्योंकि हस्बैंड को आ, पोस्टिंग आउट होना पड़ रहा है तो इसीलिए अभी ड्यूटी कहाँ पर है अभी तो मैं पुणे में हूँ अभी पोस्टिंग आ गया उनका अम्बाला में तो उनको अभी टेंथ को ज्वाइन करना पड़ेगा जनवरी में तो इसीलिए आ, मैं और मेरी डॉटर के लिए तो थोड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा इसलिए क्या है ना अभी से शिफ्ट कर लेंगे तो प्रॉब्लम नहीं होगा तो यही बोलना था आप लोगों को और एक चीज़ आप लोगों को बोलना है प्लीज़ आप लोग आ, साथ में जुड़े रहिएगा कुछ प्रॉब्लम के वजह से मैं वीडियोस नहीं बना पा रही हूँ वीडियोज़ बनाने के लिए तो पता है ना आप लोगों को कंटेंट सोचना पड़ता है और रेडी भी होना पड़ेगा ये सब है तो पर तबीयत बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है तो मैं क्या करूँ नहीं हो पा रहा है ठीक है तो आप लोगों को जो भी जानना था मैंने बोल दिया जो आप लोग बताते थे, थे ना क्यों वीडियोस नहीं बना रहे तो एक कारण है जो घर देखना पड़ रहा था हम लोगों को कहाँ पर रहेंगे क्या नहीं और तबीयत भी बिल्कुल साथ नहीं दे रहा था इसीलिए पर मैं ट्राई करूँगी अभी से मैं थोड़ा घर में सेटल हो जाऊँ दूसरे जो न्यू घर में फिर उसके बाद मैं डेली वीडियोस देती रहूँगी पर अब तक तो नहीं दे पाऊँगी अभी इस महीने में शायद नहीं दे पाऊँगी पर मैं ट्राई करूँगी देने के लिए आ, क्या रामचंद्र राम रामचंद्र क्या तेरा दो दोष समझ में नहीं आ रहा है आप क्या बोल रहे हैं चलिए तो यही बात है आठ मिनट हो गया आप लोगों के साथ लाइव में रहना नहीं तो हमारा लाइव आप लोगों को पता है वन आवर्स चलता था बहुत ही बुरा लगता है जो लाइव नहीं कर पा रही हूँ पर मैं ट्राई करूँगी सब कुछ जैसे स्मूथली चल रहा था वैसे ही करने के लिए और भी कुछ टाइम रहूँगी मैं जो भी ज्वाइन करना है प्लीज़ ज्वाइन कीजिए और एक लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा আর যাদেরকে বলবো যে যারা যারা লাইফটা জয়েন করবে পরে দেখবে তাদের ক্ষেত্রে বলবো যে তারা প্লিজ লাইভটা দেখো এবং সঙ্গে থেকো দিদি কিন্তু কাউকেই ভোলেনি তো সবাই পাশে থেকো দিদির যা ছাড়া লাইভটা দেখছো একটু কমেন্ট করো তোমরা কথা বলো কিছু যদি জিজ্ঞাসা আছে বলতে পারো সবাই কেমন আছো সেটাও জানিও কিন্তু কমেন্ট করে অনেক দিন পর এলাম তাও আবার উইদাউট নোটিফিকেশানে ভাবছিলাম আসতে পারবো কি না সেই আমি কোনো নোটিফিকেশন দেই কারণ আমি নোটিফিকেশান দিয়ে দেবো তারপর আমি আসতে পারবো না সেটা ঠিক নয় সেই জন্যই আমি দেই সন্ধ্যাবেলা একটু বেগুনি করব সেজন্য বেগুন কেটে নিলাম এই দেখো বেগুনি করবো কারণ অনেক কাজ আছে ঘর শিফট করা মানে বুঝতেই পারছ পুরো ঘর মানে একটা সংসারকে উঠিয়ে নিয়ে যাওয়া সেজন্য তো চলো তাহলে লাইভটা এখানেই বন্ধ করে দিচ্ছি সবাই সঙ্গে থেকো পাশে দেখো চেষ্টা করব লাইভটা কন্টিনিউ করার জন্য অ্যাটলিস্ট ভিডিওটা যদি না দিতে পারছি এখন লাইভটা আমি করবো তোমরা একটু কিন্তু পাশে থেকো আর বিকেল চারটের সময় লাইভে আসব না এরপর থেকে এরপর থেকে তোমাদেরকে আমি জানিয়ে দেব কখন লাইভে আসব কারণ কোনো আগের থেকে টাইমটা বলতে পারবো না কেননা ঘরের প্রচুর কাজ থাকছে প্রচুর তো কাজ করতে করতে হয়তো লাইভ কন্টিনিউ করে দেবো তো শুধুমাত্র তোমাদেরকে পাশে থাকতে হবে এই দিদি ভাই একটু তো বুঝতেই পারছো বিপদে আপদে মানুষের পাশে তোমরা প্লিজ দেখো তো টাটা সবাইকে সবাই ভালো থেকো সুস্থ থেকো এবং সঙ্গে থেকো